गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आप आए हैं फार्मूला कार रेसिंग गेम पे। और आप गाइस, आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है इस गेम में। और आप लोग इस गेम को लेवल 4 की लॉन्च है, तो हमें लेवल 3 खेल के लेवल 4 खोलना ना पड़ेगा। तो खेलेंगे हम लोग और देखो ये गेम। Yes, at the moment at least, Jeff Brabham and John Morton in the two Nissans are running away with this race. And if you read about it in the paper, that's the way it's going to read, and that's the way it is. But I would have to thank the Jaguar team, the Castrol Jaguar team of Tom Walkinshaw Racing. इस गेम में ठोकने में ही मज़ा आता है। और मतलब बार बार आप लोग अगर ठोकेंगे तो आप लोग हार जाएंगे। बाबा मत ठोकिए, कोई आपसे आगे निकले, आप गाड़ी स्पीड करके उसे ठोक दीजिए। आपके बराबर आए, गाड़ी स्पीड करके ठोक दीजिए उसे, और आप आगे निकल जाएंगे उससे। तो हम हमारा गेम चल रहा है, चलो एकदम स्पीड से भाग रहा हूँ मैं। ओहो, लेकिन मज़ा आ रहा है। आप लोग ये मत सोचिए कि गाड़ी मतलब ये गेम को जब आप डाउनलोड करिएगा तो आप उस पर लिख दीजिएगा फार्मूला रेसिंग कार के आ जाएगा। यहाँ पे देखिए आप लोग, यहाँ पे अभी तक कोई नहीं है, बहुत देर से कोई नहीं है अभी यहाँ पे। तो अभी हम लोग का रेस फिनिश होने वाला है और फिर हो गए। और आपको दिखाता हूँ ये गेम डाउनलोड कैसे हुआ है। फिर नहीं, और आपको दिखाता हूँ ये गेम डाउनलोड कैसे हुआ है। प्ले स्टोर पे हम लोग जाते हैं और फार्मूला रेसिंग कार गेम लिखेंगे, फार्मूला कार रेसिंग गेम, और यही पहले नंबर पे है। ये नहीं है, ये वाला है फार्मूला कार रेसिंग गेम। कहाँ गया? हाँ, ये है, ये पक्का दोस्तों, ये देखिए। और यही गेम है और इसे हम डाउनलोड किया, ओपन अब आके यही आ जाएगा। तो ठीक है, प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, बाय गाइस।